थोड़ा नुमाइंदा कमर संधू 5 साल दिखाई नहीं दिता किसी दे प्रोग्राम दे विच किसी काम दे विच कित्थे सी नुमाइंदा थोड़ा ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਾਂ ਉਹ ਗਲਤ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰਕੇ ਸਰਦਾ ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੀ ਕਸੂਰ ਹੈ ਵੋਟਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਈਆਂ ਸੀ ਇਹ ਸਵਾਲ ਆ ਗਿਆ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਵਰੇਜ ਸਮੱਸਿਆ ਹੱਲ ਕਰੀ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ 116 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਕਰਪਸ਼ਨ ਕਰਤਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਨੂੰ ਚੂਨਾ ਲਾਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਸਕੇ 4 ਧੜੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਰਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਇਥੋਂ ਹਲਕਾ ਇੰਚਾਰਜ ਹੈ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਹੈ ਐਮਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਮੇਟੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਦੋਂ ਵਿਕਾਸ ਹੋਏਗਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਇਆ ਵੰਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ 5 ਕਰੋੜ 10 ਕਰੋੜ 20 ਕਰੋੜ ਕਰੋੜਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਰਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਕਮੀ ਆ ਗਈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਵਸ ਹੈ ਹਰ ਇੱਕ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲ ਨੂੰ ਮਨ ਤੋਂ ਦੁੱਖ ਹੈ ਹੈਗਾ ਹੈਗਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਗੁੱਡ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਵਾ ਚੱਕੀ 2 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਡਰਾਈ ਦੇ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਨ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਠੇਕੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਹੁੰਦੇ ਤੁਹਾਡੀ ਪੰਥਕ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਮੋਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਪਰ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਉਂ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ ਛੋਟੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਠੇਕੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਗਏ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੋ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿ ਹਾਂ ਉਹ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਅਨਮੋਲ ਗਗਨਮਾਨ ਜੋ ਮਾਨਸਾ ਤੋਂ ਆ ਜੀ ਉਹਨੇ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਕੇ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਮੰਗੀ ਹੋਈ ਆ ਮੁੜ ਕੇ ਕੰਵਰ ਸੰਧੂ ਵਾਲਾ ਹਾਲ ਹੋਣਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਿਓ ਮਾਨਸਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿੱਤ ਕੇ ਵੀ ਹਾਰ ਕੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਲੈਣਾ ਮੁੜ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਲੱਭਣਗੇ ਲੋਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਬਾਕੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਲੈ ਲਓ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਖੜ 'ਚ ਕੌਣ ਰਹਿੰਦਾ ਧਰਮਸੋਤ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਸੀਗੇ ਇੱਕ ਐਸੀ ਵਜ਼ੀਫੇ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਉਹ ਦੱਸਣ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਮੰਤਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਪੈਸੇ ਖਾ ਗਿਆ ਵਜ਼ੀਫਿਆਂ ਦੇ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਆਗੂ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟੇਜ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਸਵਾਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿਓ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 2022 ਦੀ ਚੋਣਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਲਗਾਤਾਰ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਭਾਵੇਂ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਰਵਾਇਤੀ ਹੋਣ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਜ਼ਾਦ ਉਮੀਦਵਾਰ ਪਰ ਹਲਕਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲਗਾਤਾਰ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਵੱਲੋਂ ਹਲਕਾ ਖੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਤਾ ਦੀ ਸੱਥ ਬੁਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਜਗ੍ਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜਨਤਾ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਗੂ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਠਾਲਦੇ ਹਾਂ ਜਨਤਾ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਗੂ ਜਵਾਬ ਦੇਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੀਤਾ ਘਰ ਘਰ ਘੁੰਮਦੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵਾਗਤ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਆਗੂ ਅੱਜ ਬੁਲਾਏ ਨੇ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਨੇ ਨੰਦੀਪਾਲ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਸਰਗਰਮ ਆਗੂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਰਾਲੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਅੱਜ ਕਰਾਲੀ ਦੇ ਵੀ ਸੱਥ ਬੁਲਾਈ ਗਈ ਹੈ ਕਰਾਲੀ ਦੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਜਾਂ ਹਲਕੇ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਪੂਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਪੂਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਨੰਦੀਪਾਲ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਮੈਂ HM1 ਚੈਨਲ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਵੀ ਕਰਦਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਸਵਾਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਅਤੇ ਕਾਲੇਵਾਲ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਾਲੇਵਾਲ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੋਹਾਲੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਸਮੋਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਜਨਤਾ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੋਣਗੇ ਜਵਾਬ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਤੇ ਕਾਲੇਵਾਲ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਇਸ ਸਾਥ 'ਚ ਬੁਲਾ ਕੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਏ ਸੋ ਧੰਨਵਾਦ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਬਿਲਕੁਲ ਰੈਡੀ ਹਾਂ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਹਰਜੀਤ ਬੰਟੀ ਜੀ ਬੁਲਾਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇਗੀ ਜਨਤਾ ਅਤੇ ਹਰਜੀਤ ਬੰਟੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜਨਤਾ ਦੀ ਸੱਥ ਜਿਹੜੀ ਜਨਤਾ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਬਹੁਤ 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 ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਗੂਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਸਕਣ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਧੰਨਵਾਦ ਸਵਾਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਨਤਾ ਬੈਠੀ ਹੈ ਜਨਤਾ ਨੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਓਏ ਪੂਰੇ ਤਿਆਰ ਹੈ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਕਪਿਲ ਸ਼ਰਮਾ ਆਜ਼ਾਦ ਉਮੀਦਵਾਰ 'ਤੇ ਚੋਣ ਲੜਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਕੀ
मुद्दे ने इन्हां दे की लेके जा रहे हैं जनता दे विच किस तरीके नाल चोण जीतणगे ओह पूरी गलबात करांगे। कपिल शर्मा जी तुहाडा स्वागत है जनता दे मुद्दे जनता दी सत्थ प्रोग्राम दे विच। थैंक यू तेजी भाजी, जो भी जनता सवाल करेगी आंसर देंगे भाजी। ठीक है, बिल्कुल तुसीं देख सकदे हो एक पासे जनता दी तस्वीर तुहानूं दिखाने आ कि किवें एक पासे जनता दी सत्थ लगी हुई है, दूजे पासे सियासी आगू बैठे ने। तां जनता दे सवाल होणगे सियासी आगूआं दे नाल, आमो सामने डिबेट होएगी ते हर मुद्दे दी गल होएगी, नाल दी नाल हलका खड़ दी गल करांगे। पंजाब पंजाब दे विच सरकारां ने हुण तक की कीता है, 70 तों 75 साल सरकारां बणदे हो गए, तां इस दे विच इन्हां ने किन्ना कु विकास कीता, किहड़े मुद्दे लै के जिहड़े चोण लड़न जा रहे ने। हर वारी यही वादे होंदे ने कि असीं हलके नूं बदलांगे, पंजाब नूं बदलांगे, पर पंजाब की आ चाहुंदा है, जनता की चाहुंदी है, जनता दे सवाल होणगे ते असीं जनता नूं अपील करदे हां कि जो भी सवाल पुछना चाहुंदा है अपनी सीट तों खड़े हो ते अपने सियासी आगू नाल किसे भी आगू नाल किसे भी मुद्दे दे उत्ते सवाल पुछ सकदे हो। सब तों पहलां रोकी जी ते गलबात करांगे सिद्धा, तस्वीर तुहानूं दिखा रहे हां कि नाल दी नाल। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ। ਨੰਦੀਪਾਲ ਜੀ ਆ ਗਏ ਨੇ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਜਗਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਕੰਗ ਕਾਫੀ ਵਾਰ ਚੋਣ ਜਿੱਤੇ ਨੇ, ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਹਸਪਤਾਲ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਗਿਣਾ ਤੇ, ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦਾ ਕੰਮ ਗਿਣਾ ਤਾ, ਕਿੱਥੇ ਖੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਗਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਕੰਗ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ? ਸਾਡੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪੁਲ ਬਾਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪੁਲ ਬਣਿਆ ਇਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਦੀ ਰੋਡ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਹੈ। ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਿਆ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸਰਦਾਰ ਜਗਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਅਤੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨਿਵਾਸੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਡੈਪੂਟੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਸਰਦਾਰ ਜਗਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਗਏ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਵੀ ਦੇਖੋ ਵੀ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਜਦ ਬਾਈਪਾਸ ਬਣਨਾ ਹੈ ਕਦੀ ਵੀ ਤਾਂ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਕੱਢੋ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਬਾਈਪਾਸ ਦਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਮੁੱਦਾ ਨਹੀਂ ਥਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਬਾਈਪਾਸ ਬਣ ਰਿਹਾ ਤਾ, ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੁਲ ਲੱਗਿਆ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸਤੇ ਮੰਦਭਾਗਾ, ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦਾ। ਔਰ ਜਦ ਇਹ ਬਾਈਪਾਸ ਬਣਨਾ ਤਾਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਅਥਾਰਟੀ ਨੂੰ ਇਹ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਈਪਾਸ ਹੀ ਬਣਾਉਂਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਦੂਜਾ ਮੁੱਦਾ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦਾ ਮੁੱਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, 70-75 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਹੈ, ਸਮੋਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੀ, ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦੇ ਕਿੱਥੇ ਕਮੀ ਆਈ? ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਆਉਣ ਦੀ ਰੋਡ ਜਗ੍ਹਾ ਥੀ ਸਾਡੇ ਪਾ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ 5 ਕਿੱਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਬਲ ਥਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਅਕਬਰਪੁਰ ਪੱਟੀ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਪਰ ਜਦ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਇੱਕ ਡਿਮਾਂਡ ਥੀ, ਸਾਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਥੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਟੋਬੇ ਨੂੰ ਭਰ ਕੇ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸਰਦਾਰ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਥੀ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੱਲ ਕਰੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਮੁੱਢਲੀ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਵਾਸਥਿਆ ਦੀ। ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹਸਪਤਾਲ ਬਣਾਇਆ, ਮੰਦਭਾਗੀ ਗੱਲ ਕਿ ਕੁਛ ਸਾਲ 10 ਸਾਲ ਲਗਾਤਾਰ ਸਾਡੀ ਅਕਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਰਹੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਇਹ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਹੋਣਾ ਥਾ, ਨਾ ਕਿ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਰਿਆ, ਇਹ ਡੌਨ ਕਰਤੇ, ਇਹਨੂੰ ਡਿਸਪੈਂਸਰੀ ਬਣਾਤੇ। ਹੁਣ ਮੰਤਰੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸੀ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ, ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ 5 ਸਾਲ 'ਚ? ਹੁਣ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਦੀ ਫਾਈਲ ਆਉਣ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਟਰੈਕ ਪੈ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਟਰੋਮਾ ਹੋਸਪਿਟਲ ਬਣਨ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਜੂਗਾ। ਕੋਈ ਇਹਦੇ ਮਾਂ ਕੋਈ 2022 ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਇਹ 22 ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹ ਜਲਦੀ ਹੀ ਮੁੱਦਾ ਇਹਦਾ ਹੱਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਗਏ ਸੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ। ਹੋਰ ਸਵਾਲ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਸਵਾਲ ਕਿਹੜੀ ਜਨਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨੂੰ, ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਆਗੂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਵਾਲ ਹੈ,
पुछते हैं कि सवाल ठीक है बिलकुल। तो हरजीत बंटी जी थोड़ा सवाल जनता को आ गया, वह कहते कि थोड़ा नुमाइंदा कमर संधु 5 साल दिखाई नहीं दिता किसी के प्रोग्राम के किसी काम के कितने से नुमाइंदा थोड़ा, तो नाल दी नाल दूजा सवाल ही पहले एक सवाल जवाब दो भाई। इदा है कमर संधु ने नो डाउट खरड़ हल्के ने बहुत वधिया लीडना जता के भेजा सी, एक्सपैक्टेशनस भी होंदिया ने, पर साड़ी पार्टी एक इहो जी पार्टी है कि असी कदे भी किसी बंदे नाल कंप्रोमाइज़ नहीं करते। जो नहीं काम कर रहा सी, जो गलत चल रहा सी, तो पार्टी उन्होंने उस टाइम सस्पेंड कर दिता गया। सस्पेंड करके सरदा पर लोगों का कसूर है, वोटा तो इन्होंने पाइया सी। सर वोटा पाइया सी जरूर, क्योंकि जो सरकार होंदी है मेन काम सरकार ने करने होंगे। साढ़े MLA अभी शुरू तो कहते आ रहे हैं कि साढ़े MLA अभी दूजे MLA वागू उन्होंने सिर पर नहीं बिठाते। साढ़े जोड़े वर्कर है, साढ़े जोड़े महल वार्ड के प्रधान है, साढ़े वही MLA ने, काम उन्होंने करने हैं। ऐसी कोई ये नहीं है कि MLA बन गया उन्हें पिछे पिछे उन्हें तो काम कराने हैं। साढ़े लिए जिन्हें भी साढ़े वर्कर ने सारे MLA ने, सरकार बनती तो काम भी करा के दिखाते और करके दिखाए भी है। साढ़े दिल्ली च एक कैबिनेट मंत्री तो थोड़े जे करप्शन के चार्ज लगे से, उस टाइम ही उन्होंने पार्टी चो बाहर करता से। असी दूजे वगू अपने किसी भी गलत बंदे की सपोर्ट नहीं करते, जे गलत किया है तो वह गलत लिए भुगतने लिए तैयार रहते। पर पंजाब की जिम्मेवारी तो थोड़ी सरकार की होंगी है, थोड़े केजरीवाल जी की होंगी, पंजाब सरकार लेके आनी या नहीं लेके आनी, पर इन लोगों ने जताया से कि साढ़े हल्के काम होंगे, बड़िया गल्लां कीतियां थोड़े नुमाइंदे ने, करप्शन खत्म होएगा, माइनिंग खत्म होएगी, हल्के खड़ नूं बदले जाएगा, कहिंदा एजुकेशन लेके आवांगे, पर थोड़ा नुमाइंदा पिट दिखा के चला गया, इन्हें जनता का कसूर है, जवाब दो भाई। मैनूं इह दस्स दो कि MLA दे हत्थ च माइनिंग खत्म करनी हैगी है, माइनिंग किने खत्म करनी, नहीं नहीं माइनिंग भाजी किने खत्म करनी है, जदों कांग्रेस के अपने मंत्री माइनिंग दे विच इनवॉल्व ने, लिक्विड दे विच उन्हां दे अपने मंत्री इनवॉल्व ने, उन्होंने चीज़ा रोकनिया होंदिया। ये MLA के जो फंड ही नहीं सरकार ने देने, सिस्टम ही यहोजा पंजाब का बनया, उस सिस्टम को बदलने लिए आम आदमी पार्टी आई है। चलो गूगल पर भी रहेंगे वो भी ठीक है जी, थोड़े वगू अभी करप्शन च नहीं पेंदे, ना अभी पैसे बनाने, ना साढ़े किसी मंत्री की किसी MLA की जायदाद इदा इदा वधदी है, ठीक है, ना असी बसा का ट्रांसपोर्ट का कारोबार करते, ना लिक्विड का कारोबार करते हैं, ना साढ़े माइनिंग दे विच कुछ नहीं। भाजी तुसीं क्वेश्चन किया, जवाब सुन लो, साडा एक एक MLA जवाब दे जनता प्रति, जे उन्हें कोई भी करप्शन की संधु नो डाउट थोड़े नहीं विच नहीं वड़िया, थोड़ा गुस्सा जायज है, उन्होंने वड़ना चाहिए, जे नहीं वड़िया तो ही उन्हें वो खमैजा भुगतिया है, पर उन्हें कोई करप्शन नहीं की, जो कोई इतने हिस्से नहीं पाले चीज़ों के। एक सवाल होर थोड़ा सवाल सवाल का जवाब लवेंगे, वो कहें कि आम आदमी पार्टी अनमोलगन मान में जो जे आगू ने थोड़े से भी कहता, उन्होंने कहता इन्हों वार्डा नहीं पता किन्ने MC बनते हैं खड़े कराली के नवा ग्राउंड, वो जवाब दे दो ठीक है। भाजी नवी पार्टी है, असी नवे बंद प्रमोट कर रहे हैं, असी कोई जरूरी नहीं कि जिन्हों वार्डा का पता हो कितों कितों पैसे कमाने, असी वो आगू अगे लेके आईए, असी नवे आगू लैके आने हैं, साफ सुथरे आगू लैके आने हैं। अनमोल एक 30 साल की उम्र च अपना कैरियर छड के जे सियासत आई है, वह कुछ बदलना चाहती है, वह कुछ चेंज लियाना चाहती है, और सारी पार्टी उन्हें एकजुट खड़ी है। बिल्कुल। तो अगला सवाल कि हाँ जी ठीक है ठीक है, सवाल सवाल आ गया ठीक है। वह कहते कि नरिंदर शेरगिल च की कमी सी कि जेड़ा तुसी बाहरों नुमाइंदा थोनू लेना पै गया, जो थोड़े च की कमी सी, थोड़ी पार्टी प्रचार ये करती है कि लोकल उम्मीदवार नू चेहरा लान्या जाएगा, कित्थे है सरकार दे थोड़े वादे? नरिंदर शेरगिल नू 2 वारी पार्टी ने इज्जत दिती है जी, उन्हां दा जिला प्रधानी उन्हां को रही है 5 साल उन्होंने दी, पार्टी ने बहुत मान सत्कार दिता है, और साड़ी पार्टी कोई ये नहीं है कि जिदा परिवारवाद शुरू होंदा परिवारवाद चलता, अभी परिवारवाद नहीं चलाते। MLA की सीट उन्होंने दी, MP की सीट उन्होंने दी, कोई जरूरी नहीं कि होर बंदा आ ही नहीं सकता, ठीक है ना। ठीक है बिल्कुल, इन्होंने वालों दसिया गया कि परिवारवाद साड़ी पार्टी नहीं चाहती, तो होर सवाल किसी भी होर पार्टी नू सवाल, होर आजाद उम्मीदवार ही बैठे ने, तो नाल अकाली दल कोई सवाल करना चाहता, अकाली दल तो किसी सवाल होए।
दो बार मौका देता ते समोनी अकाली दल नूं चरणजीत सिंह कालेवाल नूं कोई सवाल करना चाहुंदा है? चरणजीत सिंह कालेवाल नूं कोई सवाल करना चाहुंदा है? कर सकदा है? अच्छा, सारे इन्हां दे सवाल है। लो जी, वो कहिंदे कि आम आदमी पार्टी का टैग लगा होया है थोड़ी पार्टी ने, कहिंदा पूरे सियासी नेता ने बड़ी बड़ी गड्डियां ने, केजरीवाल ने कहा कि असीं सियासी पार्टी नहीं बनावांगे, बड़ियां गड्डियां नहीं लवांगे, वैगनर च घूमदे सी, कहिंदा बड़ियां गड्डियां ले लियां, वो क्यों? ਭਾਜੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਿਆਸਤ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਵੀ ਸੀਗੇ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਪੈਸ਼ਲ 2 ਗਨਮੈਨ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਸਾਡੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਦੇਣੇ ਹੀ ਦੇਣੇ ਹੈ। ਸੋ ਗੱਡੀਆਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਮਕਸਦ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤੀਜੀ ਵਾਰੀ ਪੂਰੀ ਬੰਪਰ ਮੈਜੋਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਈ ਹੈ, 62 ਸੀਟਾਂ 70 'ਚੋਂ, ਔਰ ਕਾਂਗਰਸ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ 0 ਪਰ 3 ਵਾਰੀ 0 ਰਹਿ ਚੁੱਕੀ ਵਿਚਾਰੀ। ਚਲੋ ਛੱਡੋ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਔਰ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਹਾਲ ਦੇਖ ਲਓ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪੁਆਇੰਟਾਂ 'ਤੇ ਲੜਦੇ ਸੀ? ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਸ਼ਾਹੀਨ ਬਾਗ ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਔਰ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਯਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੈ? ਗੱਲ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੀ। ਸਵਾਲ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ 3 ਵਾਰ ਸ਼ੀਲਾ ਦੀਕਸ਼ਿਤ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ 3 ਵਾਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਫਰਕ ਕੀ ਹੈ? ਉਦਾਂ ਹੀ ਸਿਸਟਮ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਚੱਲਦਾ ਲੱਗਿਆ। ਮੈਂ ਖੜ ਜਾਓ ਜੀ ਸਰ, ਸੈਕੂਲਰਿਜ਼ਮ ਦੀ ਦੁਹਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੂੰ ਪੈਨਸ਼ਨ ਲਾਉਣੇ, ਮੰਦਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਤਨਖਾਹ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ। ਬੋਲੋ ਜੀ, ਜਵਾਬ ਦਿਓ। ਸਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇਖ ਲਿਓ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜਵਾਬ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ? ਜਵਾਬ ਦੇ ਚੁੱਕੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਟੀ 'ਚ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪਾਰਟੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜੀ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪਾਰਟੀ ਬਣ ਕੇ ਉਭਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਕੱਲਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਉਹ ਕਰੇ ਜਾਵੇ, ਹੋਰ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਕੌਣ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ? ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਸਵਾਲ ਆ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹਾਂਜੀ, ਪੁਆਇੰਟ ਟੂ ਪੁਆਇੰਟ ਠੀਕ ਹੈ। ਥੋੜਾ ਸਵਾਲ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਹੈ ਕਿ ਸਬ ਤਹਿਸੀਲ ਕਿਉਂ? ਬੋਲੋ ਜੀ ਕਾਲੇਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਸਵਾਲ ਆ ਗਿਆ, ਸਬ ਤਹਿਸੀਲ 10 ਸਾਲ 'ਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ ਗਈ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ? ਹਲਕਾ ਖਰੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਰਿਹਾ? ਦੇਖੋ, ਸਾਡਾ ਹਲਕਾ ਖਰੜ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਯਾਦ ਮੁਤਾਬਕ ਬਡਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਰਹੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਇਹ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਰਿਹਾ, ਭਾਵੇਂ ਸਰਦਾਰ ਜਗਮੋਹਨ ਕੰਗ ਸੀ ਭਾਵੇਂ ਅੱਜ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ। ਦੇਖੋ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਕਾਰ ਹੀ ਭਾਵੇਂ ਸਾਡਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਕਰਾਲੀ 'ਚ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਕੰਮ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਕਰਾਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਭਾਵੇਂ ਗਾਹੇ ਬਗਾਹੇ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਘਟੀਆ ਸੋਚ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸੀਵਰੇਜ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਉਹੀ ਸੀਵਰੇਜ ਆ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤੌਰ 'ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਇੱਥੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਹਸਪਤਾਲ ਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਉਸ ਸਮੇਂ ਵੀ ਸਹੂਲਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ MLA ਨਾ ਹੋਣ ਦਾ ਕਾਰਨ ਉਹਦਾ ਖਾਮਿਆਜ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕੁਝ ਭੁਗਤਣਾ ਪਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਸਾਡੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਦਲ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕੇ ਗਏ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਫੋਕਸ ਹੈ ਉਹ ਸਿਹਤ ਸਹੂਲਤਾਂ ਅਤੇ ਸਿੱਖਿਆ ਦਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤੌਰ 'ਤੇ ਚੱਕਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਗਰੀਬ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਅਮੀਰ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਉਹ ਸੁਵਿਧਾ ਮਿਲੇਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਬਾਈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸਵਾਲ ਬਾਈ ਜੀ, ਪੁਆਇੰਟ ਪੁਆਇੰਟ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ।
ਛੁੱਟੀ ਕਰ ਦਾਂ ਸੀਵਰੇਜ ਸਿਸਟਮ ਇਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗੰਦਾ ਦਿੱਤਾ ਲਿਆ ਕੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀ ਬੈਠੇ ਉਰੇ ਭੁਗਤ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਦਾਹਰਣ ਦੇਖੋ ਮਰਿੰਡਾ ਰੋਡ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਬਲੂ ਪ੍ਰਿੰਟ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਕੋਲ 116 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਸੋਮਣੀਆਂ ਕਰਨੀ ਵਾਲ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 30-35 ਕਰੋੜ ਦੀ ਸੀਵਰੇਜ ਪਈ ਹੈ ਇੱਥੇ ਜੋ ਕਿ 116 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ ਸੋਮਣੀਆਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੜਾ ਨੁਕਸਾਨ खजाने कोई चूना नहीं लग्या लेकिन मैं इन्हां नूं पुछना चाहुंदा कांग्रेस दे एमसी है इत्थे और जदों लेकिन जदों उरे काम चलदा सी सीवरेज दा लेकिन डेली इत्थे दे एमएलए सरदार जगमोहन सिंह जी कांग्रेसी डेली कदे किसे पार्टी कदे इंटेलीजेंस किसी ना किसी अदारे को जाके भावें वह विजिलेंस की जाँच हो बै तरह तरह एजेंसियों को जाकर इन्होंने काम में रोकया लेकिन प्रोपर तौर पर उन्होंने चलन नहीं दिता जिसका खामियाज आप भुगत रहे हैं क्योंकि उस बड़ी 6-6 महीने तक उस काम में रोकना पाया लेकिन जदों काम शुरू होंदा सी लेकिन वह चाहती सी घटिया राजनीति भी किसी भी तरीके जी सीवरेज है ये मुकम्मल ना हो सका कि वह क्रेडिट अकाली दल ना मिल सके इसलिए इन्होंने गाहे बगाहे एप्लीकेशन दे के यदि जांच करा के उस काम च विघन पाया बिल्कुल तो आजाद उम्मीदवार तो पूछांगे कि की देख के चोणा लड़ रहे हैं किवें हल्के बदलने की स्कीम लेके आ रहे हैं तो जिहड़े लोग पिछे खड़े जनता पिछे खड़ी है तुसीं सवालों वास्ते तैयार हो जाओ कोई भी सवाल हाथ खड़ा करके दसे कि सवाल पूछना है तो तुसीं चोण लड़ रहे हो की मुद्दे ने थोड़े कोल किवें बदलोगे हल्का खड़न नूं वो मैं दसदा है सारे नूं पहला मैं दो सवाल पूछ लां फिर कंटिन्यूटी सवाल जनता नूं तुसीं अपनी अपना दसना अपना दसो की किस नूं हां सवाल हां सिंपल गल सुनो यार हां कांग्रेस दे कौंसलर बैठे आ अकाली दल दे बैठे आ ओ कांग्रेस नूं पंड रहा ओ अकाली दल जनता कोल आऊगा आम आदमी पार्टी नूं क्वेश्चन कर रहे आ सारे नूं मौका दो आम बंदे आ आ जनता पिछे मैक देता दूसरी गल ਜਿਹਦੇ ਵਿਆਹ 'ਚ ਜਾਈਏ ਘੋੜੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਕੌਂਸਲਰ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਅਸੀਂ ਉਮੀਦ ਕਰੀਏ ਕਾਂਗਰਸ ਤੋਂ ਚਾਰ ਪੜੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਆ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਸੀਮ ਸਵਾਲ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸੀ ਜੀ ਇੱਥੇ ਸਟੇਜ ਲੱਗ ਗਈ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਪੋਸਟਰ ਲੱਗ ਗਏ ਹਾਂ ਪਰ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਨਾਕਾਮੀ ਹੈ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਭੇਟ ਚੜੀ ਉਹ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਚੌਂਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪੈਸੇ ਵੰਡਦੇ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ नंदीपाल सवाल होगा नंदीपाल सवाल हां ठीक है ਪਿਛਲੇ 25-30 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਉਰੇ ਕੋਈ ਵਿਕਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਵਾਲ ਨੰਦੀਪਾਲ ਜੀ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਸਕੇ ਚਾਰ ਧੜੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਰਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਵਿਕਾਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਇੱਥੋਂ ਹਲਕਾ ਇੰਚਾਰਜ ਹੈ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਹੈ ਐਮਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਕਮੇਟੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਦੋਂ ਵਿਕਾਸ ਹੋਏਗਾ ਵਿਕਾਸ ਤੁਸੀਂ ਗਲੀਆਂ ਨਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸੀਵਰੇਜ ਦੀ ਇੱਕ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਚੱਲੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਗਿਆ 70-80 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੁਆਰਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਠੀਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪਿਛਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਗਲ ਮਰਿਆ ਸੱਪ ਪਾਇਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੂਸਰਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਆ ਰਹੇ ਤੇ ਉਹ ਆਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਰਿਪੋਰਟ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਸਮੂਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੀ ਕੁਛ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਉਰੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਥੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਰੇ ਆ ਕੇ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਘਰੋ ਕਰਦੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਗੱਲ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਮੇਰੇ ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸਵਾਲ ਇੱਕ ਉਹ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਹਲਕਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਇਆ ਵੰਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ 5 ਕਰੋੜ 10 ਕਰੋੜ 20 ਕਰੋੜ ਕਰੋੜਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਰਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਕਮੀ ਆ ਗਈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਕਰਾਲੀ ਦੇ ਮੰਦਭਾਗੀ ਹੈ ਗੱਲ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਉਰੇ ਨਹੀਂ ਆਏ
क्योंकि साड़ी गल हुई थी उन्होंने साडे कुराली नूं वाधू पैसा देना था और सरकारी हस्पताल का और जिहड़ी बार बार गल उठ रही है पब्लिक की भी इच्छा है भी उरे साड़ी सब तहसील बननी चाहिए है। दोस्तों तुसीं भुलेखे बना रहो, अगर ये चन्नी साहब उरे आ जाते सब तहसील भी हो गई थी, सरकारी हस्पताल अपने आप अपग्रेड हो गया था। मुलाजम है उन्होंने आके जब सरकारी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट गई चोन जाबता लगने वाला है, सरकार जान वाली है, कदों आएगी वापस आ रहे हैं थोड़े को आजाद उम्मीदवार साढ़े नाल ने। सब तो पहला मुद्दे को लेकर किहड़े मुद्दे को लेकर चोन लड़ी जा रही है थोड़े वालों, पहला ये लोगों दस दो कि जनता बैठी है उन्होंने सवाल थोड़े तो भी करने ने। मेरे सारे मैं दसना चाहता ना तो असी कोई सियासी आदमी असी है सोशल वर्कर समाज सेवी, तो मेरा एक छोटा सवाल है। देखो जी असी भी बंसल साहब एक सवाल है अज पूरे साढ़े चार साल हो गए पौने पांच साल हो गए थोड़ी सरकार है ठीक है, आपा साड़ी लोगों की भी कौन एक्सपैक्टेशन ज़्यादा रख लेंगे हर चीज़ की, सबनों एक्सपैक्टेशन है कि पता नहीं कैप्टन साहब ने क्या कर देना ठीक होया कुछ नहीं, वो मजबूरी सी मनप्रीत जी कहते रहे खजाना खाली। मेरा एक थानू सवाल है कि हुण तुसीं देखो पिछला एक साल का रिकॉर्ड चक के देख लो अपना कांग्रेस का आखिरी साल च ही क्यों भर्ती कर लो, क्यों नहीं चार साल बाद ही क्यों आई याद भर्ती करने की, इस चीज़ का जवाब दो। ठीक है बिल्कुल, तुम देख सकते हो कि कांग्रेस के उत्ते दोष ने, वह कहते हुणे क्यों याद आ गई पैसे वंडन की, हुणे क्यों याद आ गई भर्ती करन की, साढ़े चार साल पौने पांच साल कित्थे सी सरकार। इस तरह जी साडे कैप्टन साहब पंजाब के मुख्यमंत्री बने और जो वादे साडे करे हुए थे उहदे मतलब उन्होंने कुछ वादे पूरे करे कुछ नहीं करे, जे नहीं करे तो ही साड़ी हाईकमान ने कैप्टन साहब नूं उरे दे चलदा करते आ, साडे ही MLA ने उन्हां दे विरुद्ध बगावत करी तो अज चन्नी साहब बने तीन महीने दे विच तुसी जिहड़े केजरीवाल दे कल कम कर रहे दिल्ली दे विच जो तुसी कह रहे हैं सरकारी स्कूलां दा कर दूंगे असी करके दिखाया, तुसी कह रहे हैं असी बिजली बिल माफ करूंगे असी करके दिखाए हैं, तुसी कहा असी बिजली रेट घट करूंगे असी करके दिखाया, ये साड़ी चन्नी सरकार है चन्नी मुख्यमंत्री है। ठीक है सवाल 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 होंगे आम जनता तो सवाल। हाँ जी जवाब कहते जिस तरह तुसी जिम्मेवारी ले रहे हो अनमोल गन मान की, ऐदा ही थोड़े जगदेव सिंह मलोआ वर्गे जा होर जिहड़े इत्थे दे लोकल सी वर्कर उन्हां जिम्मेवारी कमर संधू जे नहीं मिलता तो असी खड़े हाँ, कहना कि उन्होंने तो की मिलना सी बधाई की नहीं मिलिया। भाजी गल मैं थोड़ा पहले ही गल करके आम आदमी पार्टी रवायतियां पार्टियां वांगू नहीं हैगी, असी MLA को सिर पर बिठा के जां MLA को चक्कन लई नहीं है, असी पहला किया कि MLA एक सिर्फ साइनिंग अथॉरिटी है, बाकी जेडे वार्ड लैवल से बंदे बैठे है फिलहाल सिर्फ इस वक्त की गल अगर करिए चन्नी साहब ने ऐलान ते ऐलान इन्ने करते कि साढ़े कन सुन सुन के परेशान हो रहे हैं कि इन्ने ऐलान, लेकिन असलियत दो मिनट बात मेरी को सुन, कॉमन जिंदे च केजरीवाल कामयाब है और चन्नी साहब प्रेजेंट होंदे होया भी एक महीने का भी घट नहीं करा सके, माफ करना तो बहुत दूर की गल सी, घट भी नहीं कराया। भर्तियां की गल अगर मैं करा जेड़े मेरे वीर ने गल की
मैं अपने इलाके चो 10 कुड़ियां भेजिया एग्जाम देने लई, मैं उन्होंने पढ़ाई भी करवाई, मैं एग्जाम देने लई भी भेजिया, भर्ती दे टाइम कुछ भी नहीं, कोई भर्ती नहीं। अच्छा नहीं, सवाल सवाल दो सवाल सवाल शॉर्ट सवाल शॉर्ट, ठीक है बिल्कुल। नंदीपाल जी सवाल आ गया, कहिंदा तुहाडा मुख्यमंत्री लगातार ऐलान करोड़ों का ऐलान, कहिंदा कई पार्टियां ने भी कहता ऐलान जीत मंत्री बन गया मुख्यमंत्री चन्नी, कहिंदा कित्थे ने काम, कित्थे है विकास, कित्थे है जिहड़े बिल माफ करन नूं कहिआ सी, कित्थे ने जिहड़े बिजली दे बिल माफ करे है? मेरी भैन नूं पता नहीं, यह सुती पई है, पता नहीं जागती है, मैं तो नहीं पता इहदा वी। साडे मंत्री ने मुख्यमंत्री ने जिद्दण ऐलान करिआ उहदे 24 घंटे दे विच विच 24 घंटे दे विच विच लागू करिआ और लागू करके माफ करे है, नहीं करे तो मेरी गल चलो बिजली दफ्तर के हज़ार 1,60,00,000 रुपया कराली का माफ होया, कराली के लोगों का। ठीक है, ये कह रहे हैं जिस तरह ये कह रहे हैं ना भी कोई रखे ही नहीं है। 36,000 मुलाजम अज नगर कौंसल दे विच, मैं भी अज नगर कौंसल से ही आया, साढ़े जड़े उरे कच्चे मुलाजम थे प्राइवेट ठेकेदार दे कोल ते जिहड़ी साडी कैबिनेट मंत्री ने कैबिनेट ने पास करिया उहदे मुताबिक असीं अज उरे 36 मुलाजम नगर कौंसल दे अंदर अधीन करे हैं। ठीक है ते आम जनता पिछे खड़ी है, कोई सवाल होवे ठीक है सवाल। सब तो पहला कालेवाल साहब, थोड़ी सरकार दे समय लगता है, मैं लगे टोल प्लाजा लग्या सी, उस तो बाद वो सवाल जनता का है, कहे थोड़ी पार्टी वालों 24 घंटे पर्ची क्यों नहीं कराई गई? देखो साड़ी पार्टी ने 24 घंटे की जो गल करी, जो सरकार ने कोई समझौता उन्होंने अजिहा कर लिया, वो कहें भी असी समझौते असी तोड़ नहीं सकते, लेकिन मेरे को बहुत आए, मैं उन्होंने कहा भी आप हाई कोर्ट च रिट पाउण की लड़ है, पार्टी ने कहा भी हाई कोर्ट रिट पाओ तो सारा मसला हो जाएगा, लेकिन सारे ना उस टोल प्लाजे से राजनीति करी है, किसी ने नहीं कहा, हरेक भावें आम आदमी पार्टी कहते सानू सरकार बनाओ या साडा MLA जिताओ असी थोड़ा टोल प्लाजा इनू चुकवावे इतों तक कहा, लेकिन साड़ी पार्टी ने गमराह नहीं कर, लेकिन असी लोगों को यह कहा कि ये सरकार का समझौता है, अपन हाई कोर्ट रिट दायर करनी पैनी है, ये बिल्कुल सरकार थोड़ी सी स्टेट का मेरे ख्याल टोल टैक्स है, पर थोड़ी सरकार ने भी हाथ बढ़ते इन्हें टोल टैक्स को क्यों नहीं, इन्हों नैशनल का नहीं है? देखो नैशनल भावें नहीं है, देख अज देखते आप नैशनल हाईवे पर भी टोल प्लाजे, जे तो कल्ली स्टेट गौरमेंट लाया फिर तो आप कह सकते भी स्टेट ला रही है, लेकिन नैशनल हाईवे का नहीं है, लेकिन टोल प्लाजे आप देखते जी लेटैसट चल रहे सारे बड़े रोडों पर लग रहे हैं, लेकिन जो तुम टोल प्लाजे की गल करिए मैं वो गल करना, मैं कहना भी अज भी उसकी रिट पा दो तो जरूर वो जो मसला अपना हल हो सकता, मैं 100% गरंटी देना। ठीक है, होर सवाल आम जनता दे नाल सवाल जी। मेरा सवाल कांग्रेस पार्टी रूलिंग पार्टी नूं है। हाँ जी, ये चरणजीत चन्नी जी मुख्यमंत्री ने 87 ऐलान किए, उन्होंने चो नोटिफिकेशन किन्नियां दा जारी होया जिहड़ा सरकारी तौर ते नोटिफाई होए हैं, ये मेरा सवाल है, किन्ने नोटिफाई होए उहदे विचों? नंबर दो, दूसरा सवाल एक होर है कि सुनो मैं रूलिंग पार्टी नूं क्वेश्चन करूंगा, किसी नूं नहीं, रूलिंग पार्टी नूं सवाल करूंगा। दूसरा, एक जिहड़ी कांग्रेस की सरकार बनी सी ये कह के बनी सी कि घर घर नौकरी दोंगे, जे जद तक नौकरी नहीं मिलती 2,500 रुपया पत्ता मैं दूंगा बेरोजगारा नूं, घर घर नौकरी कित्थे आ? सवाल नंदीपाल जी, लगातार कहना थोड़ी सरकार ने यह कह के आए थे 2017 कैप्टन अमरिंदर सिंह घर घर नौकरी देवे कर्जा माफ़ करा, जेडे हूँ भी थोड़ा नवा मुख्यमंत्री बनाया गया नोटिफिकेशन लागू लुगू नहीं करने, चोन जाबता लगन वाला है, कितने ने नौकरियां? साड़ी सरकार ने जो पहला वादा करे थे नौकरी देंगे घर घर, ता ही कैप्टन साहब अपने घर में चले गए, उन्होंने पूरा नहीं करया, जिन्ना क नौकरियां मिलिया पढ़ाई देता हिसाब से या जी कोई साड़ी उपर सेंटर गौरमेंट बने हुए अज मैनोफेस्टो किने बनाया सी? मैनोफेस्टो साड़ी पार्टी ने बनाया था, पार्टी कसूरवार है नहीं, पार्टी कसूरवार थी ताही साड़े कैप्टन साहब चले गए, जे वो ठीक ठाक होंगे रखते तो सारा कुछ होंगे। इस मुख्यमंत्री की इस नवे मुख्यमंत्री चन्नी सिंह चन्नी का किन्ना तुम समझते हो कि वादा पूरा करने क्या नोटिफिकेशन देने लागू कोई हो नहीं रहा? नोटिफिकेशन भाई साहब कह रहे थे नोटिफिकेशन जारी नहीं होया, देखो कैबिनेट के विच बैठ के ही नोटिफिकेशन जारी होंदा और उन्होंने करे हैं, थोड़े सामने अखबारों के विच आ रहे हैं, डेली आ रहे हैं, तुसी पढ़ो अखबार, तुसी पुराने अखबार देखो,
तीन महीने के बीच किन्ने नोटिफिकेशन जारी हो गए और किन्नी की नौकरियां रख दी, किन्ने काम उन्होंने पूरे करते। तुसी आप वाले ये ना सोचो कांग्रेस वाले कुछ नहीं कर रहे हैं। मुड़के आ रहे आजाद उम्मीदवार तो किवें देखते हो कि अकाली कांग्रेस आप वर्ष चल रहा उसके इल्जाम लग रहे हैं उसके कहता कि यह नहीं किया वह नहीं किया, तुसी आजाद तौर पर लड़ रहे हो, जनता को की अपील करो? देखो मेरे दो मिनट दे दो, इन्हें बहुत देर बाद माइक दिया। मुद्दे की गल करिए कसूरवार पार्टियां ठहराने भी अकालिया ने कुछ नहीं करया, कांग्रेस ने कुछ नहीं करया। वीरे इन्हां दा कोई कसूर नहीं, इन्हां दा कोई कसूर नहीं, कसूर साडा अपना है। असीं क्यों मौका दिया, बार दोबारा क्यों मौका दिया? अगर जे मैं गलत होवां तां रोक सकदे वीरे मेरे, अगर पहले कांग्रेस ने कुछ नहीं करया तां आपां कांग्रेस साहब नूं मौका दोबारा क्यों दिया, नहीं देना चाहिदा सीगा। अकालिया ने कुछ नहीं करया, नहीं मौका देना। अगर हुण भी हर बंदे ने वोट लैण आना, असीं क्यों बार बार इन्हां दे चक्कर च फसदे हां? असीं क्यों फसदे हां बार बार चक्कर च? जदों साडा विजन क्लीयर नहीं, विजन अपना क्लीयर होना चाहिए, सानूं पार्टियां दा कोई नहीं लेना, बायकाट कर दो, नहीं लड़ना इलैक्शन। दूजी गल मेरे मुद्दे की गल सुनो, जे थानूं मेरी यह जो भी अपने मन की भावना आ बिल्कुल शॉर्ट, अजकल देखो तुसी अपने मुद्दे असीं कहीए असीं बहुत चंगे, असीं बहुत चंगे तां परखने तो बाद आप सारी परख ले भी केड़ा किन्ना चंगा। दूजी गल दूजा मुद्दा, जे थानू मुद्दा थोड़े दिल नू लगे तां फतेह जरूर बुला देनी। दूजी गल सुनो मेरे वीर, अजकल आप सब नू पता है छोटे साहबजादियां दा शहीदी दिवस चल रहा, हर एक इंडिविजुअल नू मन तो दुख है, हैगा हैगा मेरे वीर? गुड। कदे किसी ने आवाज चक्की 2 अक्तूबर नू पूरे इंडिया च ड्राई डे होंदा तां इन दिनां पंजाब दी पावन धरती उते ठेके क्यों नहीं बंद होंदे? बिल्कुल, जनता किन्ना इन्हां दे इस सवाल नाल किन्ना सहमत है, हथ खड़े करके दस्यो। छोटे साहिबजादे शहीदी दी गल है, सरकारां बहुत आ चुकियां ने, भावें अकाली कांग्रेस आम आदमी पार्टी, पर यह कानून क्यों नहीं बनिया छोटे साहिबजादियां नूं शहीदी दे दर्जे दे उत्ते, जिहड़ा उस तों बाद ठेके क्यों नहीं बंद होंदे? काले बाल सब पुछ लैंदे, थोड़ी पंथक पार्टी है दस्या जांदा समौणी अकाली दल, पर यह मुद्दा थोड़े वालों क्यों नहीं चुकया गया? छोटे साहबजादे शहीदी के उत्ते ठेके क्यों नहीं बंद किए जाते? देखो छोटे साहबजाद शहीदी के उत्ते फतेहगढ़ साहब च पहला ऑलरेडी शुरू तो ही ठेके बंद रहे हैं, लेकिन साड़ी ये पुरजोर मंग की गई है हम आने वाले समय च पार्टी ने कि जिमें 2 अक्तूबर सारा इंडिया तकरीबन बंद होंगे, लेकिन साड़ी पुरजोर मंग पार्टी ने की है, प्रधान जी ने वादा भी किया कि आने वाले समय से साहबजादे की शहादत को मुख रखते हुए समुचे पंजाब उस दिन ठेके बंद रहेंगे और मीट दियां दुकानां भी बंद रहेंगियां। सो इस करके पार्टी के बहुत सारे मुद्दे भावें कहने तो बहुत कुछ है, लेकिन अज आप जे गल करिए पंजाब के विकास की, आप सारे ही कहने इतों तक खरड़ से लेकर मोहाली तक चले जाओ, तिने शहरों का कोई पता नहीं लगा, लेकिन वह विजन से साडे पार्टी के प्रधान सरदार सुखबीर सिंह जी बादल जिन्होंने इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिया के दिता, लेकिन अज का जेकर सड़कों का जाल विछिया तो समझने भी उस तरक्की का कारण सरदार सुखबीर सिंह जी बादल है। जिमें मेरे तो पहला भरावान ने बेनती करी कि कराली का यह पुल जेहड़े ने शहर में समुचे में 2 हिस्सों वंडिया, लेकिन कल्पया से उस समय सारा शहर, लेकिन मुड़के फिर शांत हो गए, कांग्रेस ने फिर इन्होंने समा दिता और कराली शहर तो जिता के भेजा। जेकर लोगों को एहसास होंदा तो शायद इतने ना इन्हों जिता के भेजते, लेकिन अकाली दल की सरकार बनी कराली ने यह बाईपास दिता जिसका खामियाजा पहला लोगों ने भुगतिया, तो मुड़का अकाली दल ने महसूस किया कि दोबारा लोगों को परेशानी ना हो, शहर में ना ढाया जाए, इसको बाईपास लिया कर दिता। ठीक है बिल्कुल, तो नंदीपाल की सरकार थोड़ी सी जे मान लो अकाली दल ने वो काम नहीं किया, थोड़ी सरकार नहीं कर सकती सी? चन्नी साहब लगातार चमकौर साहब मत्था टेकते हैं, कदे फतेहगढ़ साहब मत्था टेकते हैं, यह दिन नहीं याद आए कि हाँ शहीदी जोड़ मिल है ठेके बंद करा दिए? देखो ये बारे में मेरी कोई गल नहीं हुई हाईकमान गल, ना मैं ये बारे में पता, पर असी ये बारे में अज तो 2 साल पहला लगभग एक अपने मेमोरेंडम बना के भेजा था भी जेड़े शहीदी जोड़ मेला लादा साडा, यह बहुत ही गुरुपुरियां दा बच्चों का साडा यह सानू बहुत दुख लादा है, हफ्ता असी बिल्कुल सारा पंजाब मनांदा है, तो इनू शराब की मीट की दुकाना या कोई है जी जिहड़ी भी वह बंद होना चाहिए। ठीक है बिल्कुल, तो सवाल पूछांगे, सवाल दसो जी। साडे ना साडे शहर की क्या पूरे यह देश की वो प्रॉब्लम है कि पानी है जिहड़ा वाटर लैवल वह बहुत डूंगा चले गया,
साढ़े शहर में 1500 फुट जे बोर करते सानू पानी पीण नू मिलता। अगे अगे हालात ये बनते जा रहे हैं कि आने वाले सालों पांच दस साल शायद असी पानी नू तरसने वाला साडा काम हो जूगा जी। असी अपने MLA साहब कमर संधु साहब नू दो बारी कह चुके कि तुसी असैंबली च जाके तुसी साडी आवाज उठाओ। पर मैं एक मिनट रोकता मेरी इंटरव्यू होली कमर संधु नाल इंटरव्यू होली जी मेरी सुन तो लो रिपोर्ट पेश करती है बजट। हाँ जी बोलो मैं तो इन्हों बांटी जी हूँ कमर संधु की जगह बैठे मैं इन्हों पुछ रहा भी साडा क्या बनया। ठीक है तो बंटी जी दस दो बी की जो दशमेश नहर का मुद्दा चुकया से कमर संधु ने कहता कि हल्के दे विच पानी समस्या नहीं होगी की है रिपोर्ट का हूँ कितने पहुंची है भाजी। मुद्दे पानी के बहुत ने पहली गल तो जेडे भी इतने कमेटिया च प्रधान रहे ने MC चुन के आते रहे ने कोई बजट खड़ तो कुराली का कोई छोटा बजट नहीं है बहुत व्डा बजट है तो अपलिफ्ट पानी असी क्यों नहीं दे पा रहे। जे चंडीगढ़ नू पानी जा रहा है कजौली वाटर वर्कस का मोहाली नू हुण मिलन लग्या खरड़ नू अकाली दल ते कांग्रेस ने वक्रो वक्रे उद्घाटन किए ने नीह पत्थर रखे ने कि कजौली वाला पानी लैके आ रहे खरड़ च पर हजे तक नहीं आया सिर्फ वादे झूठे वादे। और रही गल जे कुराली की गल कर लीए कजौली का वाटर वर्क जो उत्थे आंदा मोरिंडे आंदा कुराली आंदा हुण सारे घरों च मोटर लगिया हुई हैं मोटर का किन्ना किन्ना बिल आंदा क्यों नहीं अपलिफ्ट जे टैंकियां बनाते सी कमेटियां काम ही नहीं करता सिर्फ पैसा खाने एक साधन बनाया बिल्डर लो भी सारी उधरले पासे लगी हुई है बस वो चीज़ चलती है होर कुछ नहीं हो। ठीक है बिल्कुल तो होर सवाल आम जनता दे नाल सवाल कोई सवाल करना चाहता आम जनता विच्चों नाल दी नाल सवाल होणगे जो भी पिछे खड़े ने वो भी हाथ खड़ा करके दस सकते हैं। कोई नौजवान जिहड़ा सोचे कि सरकारां लगातार वादे करदियां ने अकाली कांग्रेस क्योंकि बाद तुहाडे कोल पछतावा रह जांदा है पर अज इन्हां दे थ्रू दुनिया विच जाना है कि किहड़े मुद्दे नूं लैके सरकारां खड़ियां ने सवाल जी। हाँ जी इन्होंने कहा भी रवायती पार्टियां जड़ियां उन्होंने कुछ नहीं सवारिया। मैं इन्होंने पूछना चाहता भी तुसी आजाद जित के चन्नी साहब आजाद जीते थे चमकौर साहब से वह अकाली दल च शामिल हो गए उन्होंने थ्रू विकास कराया ये किधर जाएंगे ये कल्ले विकास करा सकते हैं हल्के का। आजाद उम्मीदवार तो सवाल आ गया कहिंदे आजाद होके आजाद उम्मीदवार जित के किवें विकास करोगे कहिंदा सरकार तो होर बनती है आम आदमी पार्टी का विधायक बनिया सी कमर संधु काम तो वह नहीं करा सकिया सरकार उन्हां दी नहीं बनी वह कहिंदा फिर उस तो बाद भी कह तुसी की करोगे तुसी कहिड़ी पार्टी जाओगे। देखो जी पहला मैं अपने वीर जी दे गल दा जवाब देण लग्या हर पार्टी दे अंदर अच्छा काम करने वाले लोग होंदे आ। ठीक है ये नहीं कहिंदे कि कांग्रेस अच्छे लोग हैं नहीं या अकाली दल च अच्छे लोग हैं नहीं तो मेरी गल का जवाब देने लगा सर होता क्या है कि रवायती पार्टिया के अंदर लोग अपनी इच्छा तो कुछ नहीं कर सकते। ठीक हो गया वो आज़ाद नहीं है वो एक सिस्टम एक कंस्टीट्यूशन बने हुए ने अगर अज बंसल साहब के हाथ होए कि इन्होंने कराली की नुहार अपने लैवल से बदल सकते हैं इन्होंने किसी उपर पार्टी के किसी नुमाइंदे तो कोई परमिशन नहीं लेनी तो ये कर सकते हैं। ठीक है रही गल कि असी किदा कर सकते हैं कि देखो अपनी अपनी प्रोसैस थॉट है 15 साल हो गए मैनू भी हल्के देखते हुए सपोर्ट करते हुए जो सानू लगे भी हालात हुण बद तो बदतर हो रहे हैं तो असी सिर चक्या। दूजी गल कि जाना है कल्ले क्यों नहीं कर सकते मुद्दे चक सकते हैं कल्ले बिल्कुल चक सकते हैं जिहड़े डिवेलपमेंट के मुद्दे है पिंडा चो असी हुण भी चक सकते हैं। आ परसों मैनू किसी ने सवाल करिया जी मैं दस्या कहिंदे फंड कित्थों आऊगा वीरे फंड की लोड़ है जिन्ना एक नुमाइंदे नूं एक MLA नूं फंड मिलता है ना उन्ना फंड तो उस तो बद फंड CSR फंड बड़ी बड़ी कंपनियां तो अपने हल्के असी लेके आए हैं तुसी जाके देखो खिजराबाद का स्कूल जाके देखो वो किसी पार्टी ने तैयार नहीं कराया प्रिंसीपल की अपनी सोच थी उन्हें विजन बनाया साढ़े वर्गे बंदे लभे उदा स्कूल असी ऑपरेट करिया उदा बाद चले जाओ होर तरह डिवेलपमेंट बिल्कुल छोटी जी गल आने वाले समय बारे कोई कुछ नहीं दस सकता। ठीक है असी अपने दम ते इलेक्शन लड़ना फंड की कोई कमी नहीं डिवेलपमेंट की कोई कमी नहीं असी तो दो तरीके अपने है असी तो प्रमोट करना एजुकेशन सिस्टम आज तुम मैं दसो इन्नी देर होगी 70-75 साल हो गए क्या अपने खरड़ हल्के दे अंदर कोई गवर्नमेंट कॉलेज आया दसो मैनू बच्चे जरूरी नहीं कि बच्चे ने 10वीं कर ली 12वीं कुछ एक अलग तो स्किल डिवेलपमेंट के कोर्सिज होने विलेज लैवल के उत्ते डिवेलपमेंट की गल करिए भी आप देखते आ रहे डिवेलपमेंट उत्थे जाके देखो आने वाले समय के बीच असी जो डिसीजन लेना है अगर जनता मौका दूगी जो भी होगा
इन्हों पुछ के ठीक इसे तरह प्रोग्राम अरेंज करके फिर डिसीजन लिया जाए। बिल्कुल उन्हें दसया गया कि रवायती पार्टियां भी कोई गवर्नमेंट कॉलेज या कोई होर सुविधा नहीं दे सकियां तार के लोगों के आजाद उम्मीदवार तौर पर आन के लड़ना पे चोण तो इसको लैके होर कोई सवाल करना शॉर्ट शॉर्ट सवाल। हाँ जी हाँ जी बोलो। सवाल है कि पार्टियां ने मतलब कहा जा रहा है कि आटा दाल स्कीम फ्री इलेक्ट्रिसिटी फ्री पानी फ्री कि क्यों नहीं कोई भी पार्टी लोगों को रोज़गार देने की गल कर दी कि जे रोज़गार मिलेगा पब्लिक नूं तां पब्लिक आटा भी खरीद सकती है बिजली का बिल भी दे सकती है तो पानी भी मुल ले सकती है क्यों नहीं लोगों को रोज़गार युक्त बनाया जाता। बिल्कुल बहुत बड़ा सवाल है कि जी पार्टियां थोड़ियां आ चुकिया ने कांग्रेस अकाली वादे जी आम आदमी पार्टी करी रुजगार नहीं दे सकते वादे करी जा रहे हैं यह फ्री है जवाब साडे पार्टी आती है सरकार कांग्रेस पार्टी की और चन्नी साहब मुख्यमंत्री बनते हैं मैं कहना भी असी रुजगार के उपर मेन मुद्दा ही साडा रुजगार एजुकेशन ही है जै रुज एजुकेशन होगी रुजगार होगा तो घर घर के अपने आप आटा दाल सब कुछ आ जाएगा। उन्होंने एक जवाब ये दे दो कि साढ़े चार साल पौने पांच साल किन्नी क नौकरियां दित्तियां थोड़ी सरकार ने। देखो लगभग यदा नहीं मैं मैं कह सकता किन्ने के नौकरियां मिल गई ये सारे भाइयों को पता भी प्राइवेट कंपनियां के थ्रू ही नौकरियां मिल रही हैं और आने वाली सरकार भी जिथे तक मैं नॉलेज है वह भी प्राइवेट ही नौकरियां दूंगियां सरकारी नौकरियां आम तौर पर खत्म होंदिया जा रही चाहे वह कितनी भी दिल्ली है चाहे पंजाब है चाहे हरियाणा है। ठीक है बिल्कुल बिल्कुल तो थोड़ी भी सरकार आ चुकी है अकाली दल की बहुत बार 75 साल तो बनते आ रहे हैं कितने ने नौकरियां वह कहें वादे करके आते हैं एजुकेशन क्यों नहीं देंगे रुजगार क्यों नहीं देंगे कहता कि ये तो जड़िया फ्री चीज़ा दे रहे हैं आटा दाल बिजली फ्री पानी फ्री वो कहते असं आप ही ले लेंगे रुजगार क्यों नहीं। देखो पिछले समय के दौरान पंजाब इलैक्ट्रिसिटी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम सी लेकिन जिसके कारण इंडस्ट्री आने बहुत बड़ी प्रॉब्लम पंजाब सीगी सो लेकिन साढ़े प्रधान सरदार सुखबीर सिंह जी बादल ने पंजाब नूं सरप्लस बिजली दित्ती उन्हें कहा कि पंजाब जेकर सरप्लस बिजली होएगी तो ही पंजाब इंडस्ट्री आएगी लेकिन श्रोमणी अकाली दल की सरकार के दौरान इन्ने थर्मल प्लांट लाए कि अज पंजाब सरप्लस बिजली सी लेकिन उस तो उपरंत जदों जेकर इंडस्ट्री की गल हो जेकर पंजाब अकाली दल की सरकार होंगी तो जरूर इंडस्ट्री असी लियांदे लेकिन अज आम आदमी पार्टी मैं गल करनी चाहना कि साडी सरप्लस बिजली है जिहड़ी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट जाके केस पाया कि पंजाब के जिहड़े थर्मल प्लांट इन्हें तो धुआं होंदा ये धुएं कारण इन्हों थर्मल प्लांटा बंद करो ताकि दिल्ली में पंजाब जो धुआं थर्मल प्लांटा सिर्फ दिल्ली जाता लेकिन जेकर किसानी की गल करी तो उन्होंने कहा पंजाब के लोगों जोड़े पराली और साड़न ना दी जाए ताकि उसका धुआं भी सीधा दिल्ली जाता। मैं उन्होंने सवाल करना चाहता जेकर पंजाब के सरप्लस बिजली नहीं होएगी तो इंडस्ट्री कोई नहीं आएगी लेकिन आने वाले समय च श्रोमणी अकाली दल का विजन है कि असी पंजाब जी बिजली है सरप्लस फिर करांगे और पंजाब सारी इंडस्ट्री लियांगे और उस 75% जी नौकरी है वो पंजाब के नौजवानों मिलेगी और जेकर उन्होंने गल करिए जिमें अज देखे अपने फैक्ट्रिया बहुत सारिया होर स्टेटा तो ही बंदे नौकरियां करते हैं लेकिन आने वाले समय से सरकार एक कानून बनाएगी कि 75% सिर्फ पंजाब के बच्चे ही नौकरियां। बिल्कुल तो सवाल सवाल भाई जी सवाल करो कोई भी सवाल। हाँ जी हेलो हाँ जी मैं सवाल पूछना चाहता जी कैप्टन सरकार सरकार बनी है ज्यादा बात क्यों करें सरकारी नौकरी बिल्कुल बहुत बड़ा सवाल है नंदीपाल जी सवाल आ गए जनता जागती है जनता ने वो वीडियो रखिया हुई ने संभाल के कहना जो कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा सी उस टाइम सरकारी नौकरी कहा घर घर देवे प्राइवेट क्यों नहीं कहा। इस तरह है मेरा वीर कह रहा ठीक कह रहा है जो कह रहा है सरकारी नौकरियां जिन्ने परसेंट साढ़े मुलाजम रिटायर हो रहे हैं वो मुताबिक ही नौकरियां सरकारी मिलनी है। आप अज सा जनता जेड़े साढ़े नौजवान बेरोजगार होए हुए हैं सारे नौकरी नहीं मिल सकती थोड़ी सरकार ने तीन विधायकों के बच्चों दीतिया नौकरियां आम जनता कितने है बेरोजगार नहीं सी हो जेड़े साढ़े विधायकों नौकरियां दी हैं कैप्टन साहब ने ताही कैप्टन साहब तुरदे तरस के आधार से दी सी तरस के आधार से ताही तरस के आधार से कैप्टन साहब तुरदे हो गए भाई साहब। ठीक है हो ठीक है होर सवाल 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 ठीक है सवाल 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 बोलो हाँ जी हाँ जी ठीक है ठीक है बिल्कुल
हाँ जी सवाल। हाँ जी हाँ जी हाँ जी बोलो। हाँ जी हाँ जी ठीक है। वह कहते सिद्धू ग्रुप के ही बंदे बैठे ने, थोड़े चार धड़े दसे जाते हैं कांग्रेस के बने हुए ने, कहता इन्ने अकालिया के नहीं है। नुमाइंदा थोड़ा सी सेहत मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू धरना भी लगा के बैठे से मार्शल ग्रुप पिछे हस्पताल सामने, क्यों नहीं अपग्रेड किया? उस टाइम तो पहला दी फैल चली अपग्रेड वास्ते, और लगभग मैं पहला भी कह के हटे हैं वह तय हो चुके हैं अपग्रेड वास्ते, जल्द ही अपग्रेड हो जा रहा है। मुख्यमंत्री साहब के भी साइन होए हुए हैं। इससे भी होगी राजनीति फिर पूरी? राजनीति कोई नहीं है, साडा कोई ग्रुप नहीं, असी एक कांग्रेस के इक्के परिवार के बंदे सारे, कोई लोगों की सोचण गलती है देखण गलती है, असी एक कांग्रसी है, एक कांग्रेस की माँ है। जे तुसी इको इन लोगों की आवाज़ है, लोगों का कहना 36 आगू उम्मीदवार बनते चाह बनने भर दिते ने फार्म, जे कांग्रेस साहब ने काम किए ने, थोड़े विधायक ने काम किए ने, 36 क्यों फिर? देखो साडा परिवार समुंदर परिवार है, जेड़ा साडा परिवार है समुंदर परिवार है, समुंदर दे विच ते ही हीरे जवाहरात निकलते हैं। हीरा निकलूगा इस बार? हीरा निकलूगा होर कोई? हीरे जवाहरात निकलते हैं, साडा हीरा जेड़ा है अलग ते ही चमकूंगा। ये साड़ी कांग्रेस पार्टी की देन है, ये सारी पार्टियां ही जी है कांग्रेस पार्टी मत निकली हुई हैं, साड़ी कांग्रेस पार्टी समुंदर है, वह मत एक हीरा यह जहाँ निकलूंगा, ये सारे चुप करके बैठ जूंगे। ठीक है, होर सवाल आम जनता के नाल। हाँ जी अगर उन्होंने काम करे ताही बार बार भाई लोग बुट्टा पाके चिताने काम देखो गणा दो काम साडे भाई साहब ने नहीं देखे साडे काम पहला ही देखो स्पोर्ट्स जेड़े बच्चों नू नौजवानों नू नशियां ते दूर करने वास्ते कांग्रेस साहब ने पहला सिसवा रोड ते शहीद भगत सिंह स्टेडियम बनाया हाकी, उसके बाद सिंहपुरा रोड ते अज साडे भाई साहब खेलते फुटबाल उस स्टेडियम नू असी प्रमोल दईए, साडी सरकार ने प्रमोल दईए, सरदार अमरजीत सिंह दे नौ ते बनाया असी प्रमोल दईए, जय अकाली दल ने बनाया प्रबुल की नु दई प्रबुल असी पास कराया असी। ठीक है बहुत। होर सवाल कोई होर सवाल? बिल्कुल आम जनता ना पीछे जाओ रोकी जी, बोलो बोलो भाई जी, बोलो सवाल बोलो। सब तो पहला तो मैं इस चैनल का बहुत बहुत ज्यादा धन्यवाद करता है, ते हुण मैं मौजूदा सरकार नु पुछना चाहता है भी वो अपग्रेड की गल कर रहे है, वो उन्होंने कुछ टाइम पहला अपग्रेड इस ग्राउंड नूं भी करने की करी सी खोखा मार्केट, पर खोखा मार्केट का किराया 12,000 रुपया पर मंथ मंगया जा रहा, तुसीं मैनूं दसो एक चाह बनाने वाला 12,000 रुपया दे सकदा है? सवाल किसनूं? सवाल मेरा कांग्रेस नूं है। कांग्रेस नूं? लो जी नंदीपाल जी थोड़े ही शहर के लोग आन के सवाल पूछने लग गए ने, कहिंदा कि दसो कित्थे है प्रोजेक्ट कित्थे जिहड़े लाउण वास्ते कहा सी क्या चीज? कहते कि सू 12,000 रुपया किराया देना पै रहा चाह चाह की दुकान का भी। देखो गल इस तरह है, ये भाई साहब कह रहे हैं साढ़े प्रधान जी हैं गोपाल जी, ये इस खोखा मार्केट के साडे बाजार के मेन बाजार के प्रधान है दुकानदारा दे, मैं भाई साहब को दसना चाहना जिहड़ा ये प्रोजेक्ट असी लेके आए थे नगर कौंसल की पहली मीटिंग के असी पास करिया भी साडे शहर की जिहड़ी साण आण वाण ये सब्जी मंडी है, इत्थे साडे सारे शहर के लोग पिंडां दे लोग उरे आने हैं, ये खोखियां दे विच जद बैठे हैं तो सानू भी अपने आप महसूस होंदा भी ये दुकाना बननी चाहिए बूथ बनने चाहिए, असी ये प्रोजेक्ट लेके आए लगभग 2.5-3 करोड़ का ये प्रोजेक्ट था, जब असी खोखा मार्केट के बख भरावां गल गल करी मीटिंगा करिया साडे नगर कौंसल के प्रधान और असी एम सी साहबान सारे बैठे, तो इन्होंने कहा भी साड़ी 1500-2000 रुपया उरे दी दुकान की किराया कर दो, दोस्तों 4 करोड़ रुपया लगना है टोटल, 2.5 करोड़ पहले हले लगना है, 1.5 करोड़ उसके बाद फिर लगना है, ये मार्केट यह जी वधिया बननी थी, इत्थे 20,000 नूं भी दुकान दे दिए वो भी घट्ट है। कदों बनाउणी है? कदों बनाउणी? सरकार थोड़ी सी? सरकार साड़ी है, दुकानदार अज कहदा असीं कल नूं शुरू कर दिंदे। ठीक है, होर सवाल है या कांग्रेस है
हमारे कुराली को स्वच्छता अभियान में एक नंबर का नॉर्थ इंडिया में अवार्ड मिला है। लेकिन आज भी हम बस अड्डे रेड लाइट से चंडीगढ़ रोड पे जाते हैं तो इतना गंदा पानी खड़ा होता है कि कोई भी स्कूटर से जा रहा है या कोई मोटरसाइकिल से जा रहा है, कोई साइकिल से जा रहा है, तो दूसरी गाड़ी जब आती तो उसके ऊपर इतना कीचड़ गिरता है कि बहुत बुरा हाल है। तो आज तक इस पार्टी ने क्यों किसी भी पार्टी ने जो है ये काम नहीं किया। बिल्कुल नंदीपाल जी, कमेटी थोड़ी है, नगर कौंसल थोड़ा, कहते पानी खड़िया रोड के उपर मुश्किल होंगी है, एक नंबर से शहर कुराली आता सी नहीं। वो कुछ कारण जी साड़ी सीवरेज पई है, अकाली सरकार ने सीवरेज पाई है, 10 साल उन्हों का राज रहा, वो सीवरेज बार बार चौक हो रही है। वो मरंडे रोड के उपर जी चौक हुई है, असी उत्थे लगभग साढ़ा 80 लाख रुपया लग चुके हाल तक, और पता नहीं किन्ना क लग जाना। वो चौक होने के कारण उत्थे सीवरेज का पानी जोड़ा खड़ता है। असी पिछे जे हुण पिछले हफ्ते मैं ते जसविंदर सिंह गोल्डी ने खड़ के वो सीवरेज खलाई खिला के वो जड़ा पानी जिन्ना खड़े था सारा साफ कराया। और अज पंडित जी जे कह रहे हैं जे अज भी खड़ा पानी तो मैं दसो। ठीक है बिल्कुल, होर सवाल आम जनता दे नाल सवाल। अज कांग्रेस सारे सवाल हैं। हाँ जी हाँ सवाल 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 सवाल। हाँ जी ठीक है। हाँ जी लो जी नंदीपाल जी सवाल आ गया, थोड़ी जनता सामने खड़ी है बिल नहीं पानी का, कहिंदा कि बड़े फ्लैक्स लगाते चरणजीत सिंह चन्नी थोड़ी सरकार ने, बिल फिर वही आ रही। जिहड़े साडे पिंडां दे सरकारी ट्यूबवैल या साडे शहरां दे सरकारी ट्यूबवैलां दा करोना टाइम दे विच बिजली दे बिल बकाए रह गए या घरां दे बिजली दे बिल बकाए रह गए, वह सारे असी माफ करे हैं। पिंडा दे सरकारी सरकारी ट्यूबवैलों के वो पिंड का बंदा चंदपुर का पिंड पिंड का मुंडा चंदपुर का पिंड का ट्यूबवैल का बिल दिखा दो दिखाओ, चंदपुर के पिंड का पिंड का ट्यूबवैल का सरकारी ट्यूबवैल का बिल दिखाओ मैनू, मैं माफ कराना है, मैं माफ कराना बिल्कुल नहीं है। एक घर का बिल होगा, एक का बिल है, कादा बिल पंचायत का बिल है, कादा बिल है, देख लो कादा बिल है, देख लो पंचायत का बिल है, ये नाले लिया ये बिल, ये कहंदा कि असि तो बिल नाले लिया, ये घर का पंचायत का बिल है, फिर हुण फिर लोग तो भर रहे ने जी। सरकार सरकारी जो ट्यूबवैल का बिल माफ कर, ठीक है बिल्कुल इन्हें क्या सरकारी का। तो होर सवाल गवर्नमेंट कह रही है चुप रहो मार्च तक, मार्च के बाद बिल ला दो अपने। सवाल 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 हुण की जवाब दोगे, कहिंदा कि बिजली वाले ने नोटिस जारी करता हुण की जवाब। अच्छा गल इस तरह जी, जिहड़ी मेरे पम्मी वीर ने गल करी है वार्ड नंबर 3 ते एमसी ने, अकाली दल दे साडे प्रधान ने साइड दे, ये कह रहे हैं भी सानू बिजली बोर्ड वाले कह रहे हैं भी मार्च दे बाद मार्च तक तुसी चुप रहो। मैं पम्मी वीर नू सवाल करदा है, तुसी एसडीओ साहब ते लिखा के दे दूंगे, जय लिखा के दे दूंगा, भाई साहब मैं थोड़े गल खड़े हैं तुसी लिखा के दो मार्च तक साड़ी सरकार ने कहा है, साड़ी सरकार ने माफ करते माफ करते माफ करते। ठीक है होर सवाल होर सवाल होर सवाल होर सवाल। हाँ सवाल असी मैं कल्ले ने नहीं देखा, सोशल मीडिया ते आज भी गल बरकरार आ, ਉਹ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ 18,000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਸਾਡਾ ਪਿਆ, ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਜੋ ਅਸੀਂ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਨੰਦੀਪਾਲ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੇਰ ਲਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜ ਸ਼ਹਿਰ ਕੁਰਾਲੀ ਨੇ, ਸਵਾਲਾਂ ਨੇ ਝੜੀ ਲਾਤੀ ਥੋੜੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਹੋਰ ਭਾਈ ਸਮੋਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਚੋਣ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਤਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਸਿਟੀ ਦੇ ਫੰਡ ਐਲੋਕੇਸ਼ਨ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਪਣਾ ਨੰਦੀ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਮੰਗਦਾ 16,000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ, ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦੇ ਦੂਗੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੂੰਗੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਲੈਜਰ 'ਚ ਖੜੇ ਹਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਫੇਰ ਆ ਜਾਣੇ ਨੇ ਉਹ, ਜਦ ਗੌਰਮੈਂਟ ਬਦਲੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਮਰ ਦੇਣੇ ਨੇ ਉਹ, ਉਹਨਾਂ ਫੰਡ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਫੰਡ ਤਾਂ ਐਲੋਕੇਟ ਕਰੇ ਨਹੀਂ, ਇੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਮਾਫ਼ ਹੋ ਜੂੰਗੇ, ਇਹ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ। ਲਓ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਹੁਣ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਜੀ ਨੰਦੀਪਾਲ ਜੀ, ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿਓ, ਜਨਤਾ ਨੇ ਅੱਜ ਘੇਰ ਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਚਹਿਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਸੀਂ ਪਛਤਾਓਗੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਅੱਜ ਆ ਕੇ ਜਨਤਾ ਦੇ ਸੱਥ 'ਚ। ਮੈਂ ਜਨਤਾ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇਹ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਆਪਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਤੱਕ ਵੀ ਪਹੁੰਚੂਗੇ, ਸੈਂਟਰ ਤੱਕ ਵੀ ਪਹੁੰਚੂਗੇ, ਸਭ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੂਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਹੋਊਗੇ ਵੀਰੋ ਹੋਊਗੇ,
जे साडी सरकार ने वादा करिया चन्नी साहब ने एक करके दिखाऊंगे झूठ नहीं बोलदे एक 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 लोकां दी आवाज है कहिंदा कि मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने भी वादा किया सी साढ़े चार साल बाद तुसीं मुख्यमंत्री बदल दिंदे फिर नहीं नहीं असी नहीं बदलते रोज नहीं बदल आते मुख्यमंत्री पांच साल बाद बदल जे साडे कैप्टन ने नहीं वादा पूरा करिया तां असी चलदा करे किसी सरकार ने करिया किसी ने करिया दिखाओ रीत च तुसी रीत चलाती है वैसे रीत चलाती रीत चल गई है कि साढ़े चार साल बाद एक मिनट सवाल बोलो जी की लगता है कि जिहड़ियां लगातार हुण एक दूजे इल्जाम लग रहे ने पार्टियां दे तां हुण लगता है कि विकास दी लगदी है कोई राह लगदी है हलका खड़ दे विच बंसल साहब बहुत ही एफिशिएंट डेडिकेटेड वर्कर है कांग्रेस के या गलत है गल हर वक्त अंथक वर्कर डिवेलपमेंट क्यों स्लो है डिवेलपमेंट क्यों नहीं हो रही जदों असी किसे दी मेहनत देख के उन्हों फल ना दईए उन्हों मोटिवेट ना करिए तां करके डिवेलपमेंट स्लो रहिंदी है हर बंदे दी सोच सीगी इस बार प्रधान साडे बंसल साहब बन गए फिर वो कमी कित्थे रह गई बिल्कुल बहुत बड़ा सवाल सवाल आ गया लो जी इंदीपाल जी कहिंदा सत्कार दिंदी है कांग्रेस पार्टी नंदीपाल ने प्रधान बनना सी कहिंदा कित्थे कमी रह गई थोड़ी जिही कमी सी गल वीर दी जिहड़ी है उहदा मैं जवाब दिंदा देखो असी है कांग्रेस पार्टी दे वर्कर सिपाही मैं सिटी कांग्रेस दा प्रधान भी है साढ़े अजरवर साहब लगे मिंटू जी कस्तूरी लाल मिंटू जी सुखी रंधावा जी लाए साढ़े प्रधान वास्ते अजरवर तो साढ़े शहर की आवाज थी साढ़े हर एक हरमन प्यारे मेरे सारे दोस्तों की आवाज थी मेरे एम सी ए की आवाज थी भी नंदीपाल बंसल सिटी कांग्रेस का प्रधान है वह नगर कौंसल का प्रधान बनूंगा मैं भी आस थी पर जब साढ़े सुखी रंधावा जी ने जो परची भेजी मैं उस परची के फुल चढ़ा के मैं ही खुद सरदार रणजीत सिंह जित्ती नूं प्रधान वास्ते प्रपोज करिया और उन्होंने प्रधान बनाया मैं अपनी पार्टी का वादा पूरा करिया पार्टी ने जो मेरे गल करिया मैं उस भी सिर मथे मैं पार्टी दे गल खड़िया पार्टी गल खड़ूंगा और पार्टी गल रहूंगा बिल्कुल तो कोई एक मिनट जिन्हें भी जनता खड़ी है क्योंकि इस बार 2022 नूं लैके रणजीत सिंह गिल अनमोल गगन मान ते नाल दी नाल कांग्रेस की सीट अजे ऐलान होनी बाकी है कांग्रेस के 36 आगू उम्मीदवार बनन फिरदे ने याद रखियो 36 हुण रणजीत सिंह गिल नूं लैके किसी का सवाल हो रणजीत सिंह गिल नूं लैके कि हाँ वो हल्के दे विच काम कर सकते हैं या नहीं ये सवाल किसी का हथ खड़ा कर सकदा भाई जी गल ऐसा है कि जिन्ने भी उम्मीदवार हाँ जी हाँ जी जिहड़ा भी उम्मीदवार हल्के च आ रहा हाँ जी उन्हां नूं ये सोचना चाहिए कि वह जनता नूं भिखारी ना बनावे कोई कहना मैं 1,000 रुपया देना कोई कहना मैं 2,000 रुपया देना उन्होंने असी सारी साड़ी जिन्हें यह पब्लिक है साड़ी जनता साढ़े भाई हैं असी यही कहना चाहते हैं कि तुम सब तो पहला अगर कोई मैनीफेस्टो लैके आना तुम हेल्थ बारे लैके आओ तुम एजुकेशन बारे लैके आओ तुम पैसे बारे लैके आओ जिहड़ा लोगों को रुजगार देना आप ने जिहड़ा यह तुम 1,000 रुपया ये चीज़ों का लोग जनता को भिखारी ना बना सवाल है आम आदमी पार्टी तो कहना 1,000-1,000 रुपया बीबिया का 1,000 रुपया लाता लगता कि विकास है ਭਾਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਇਕੱਲੇ 1,000 ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਲਥ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਫੰਡਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਾਡੀ ਬੇਸਿਕ ਨੀਡਸ ਨੇ ਔਰ ਆਮ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਬਜਟ ਹੈ ਜੇ ਦਿੱਲੀ ਦਾ 30,000 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਬਜਟ ਅੱਜ 65,000 ਕਰੋੜ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਹੈ ਉਹ 28% ਹੈਲਥ ਅਤੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਲੱਗ ਰਹੇ ਸੋ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਜੇ ਇੱਕ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਫਰੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਇੱਕ MLA ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਬਿੱਲ ਫਰੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਦੇ ਬਿੱਲ ਫਰੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਟੈਕਸ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਟੈਕਸ ਦਾ ਜੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਦੇ ਰਹੀ ਫਰੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਇਕੱਲਾ ਇੰਡੀਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਲ ਓਵਰ ਦੀ ਵਰਲਡ ਚਲ ਜਾਓ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ ਉਹੀ ਕਾਮਯਾਬ ਨੇ ਜਿਹੜੇ 1,000 ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿਓ 1,000-1,000 ਦਾ 1,000-1,000 ਦਾ ਵੀ ਜੋ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ 15-15 ਪੱਤਾ ਕਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ 250 ਰੁਪਏ ਪੈਨਸ਼ਨ ਸੀ 500 ਰੁਪਏ ਪੈਨਸ਼ਨ ਸੀ 750 ਪੈਨਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਆਪਾਂ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦੀ ਮੁੱਦਾ ਨਹੀਂ ਚੱਕਦੇ ਆ ਰਹੇ ਸਰ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਹੋਰ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜੋ ਦਿੱਲੀ ਹੋ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋ ਜੂਗਾ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਹੋ ਜੂਗਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਅਲੱਗ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦਾ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਅਲੱਗ ਸਹੂਲਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਹੋਰ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮੇਨ ਸਵਾਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂ ਸਾਰੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਲਗਾਤਾਰ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਪੋਸਟਰ ਬੜੇ ਫਲੈਕਸ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਕੰਮ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਤੋਂ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਕਾਂਗਰਸੀ ਵਰਕਰ ਆ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਵਰਕਰ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਮ ਜਨਤਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਤੋਂ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਤੋਂ ਇਤਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਉਹ ਸਵਾਲ ਲਿਓ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਵਾਲੇ ਨੂੰ
रणजीत सिंह गिल तो किसी इतराज हो कोई सवाल हो सवाल पूछ सकता है। तो दूजा हूँ लास्ट सवाल लास्ट आम आदमी पार्टी तो एक सवाल आम आदमी पार्टी तो कि अनमोल गगन मान को लैके उन्होंने की विचार ने, अनमोल गगन मान बदल सकती है हलका खरड़ नूं जां फिर जिस तरीके लोगों का रोस है पहले विधायक का तो उही रोस हुण जनता दा, ये दस दो। गल ये है जी, अनमोल गगन मान जो मानसा तो है जी, उन्हें ब्याह करा के अमरीका च मंगी हुई आ, मुड़ के कंवर संधु वाला हाल होना तुसीं देख लिओ। ठीक है, बिल्कुल बहुत बड़ा सवाल ते बिल्कुल सवाल बहुत बड़ा है। वह कहते मानसा तो लेके आए ने कहता कि आम आदमी पार्टी। दूजा सवाल वह कहते अमरीका दे विच मंगी हुई है, जित के भी हार के भी कहता अमरीका च लेना, मुड़ के कितने लभणगे लोग। चलो मेरे वीर बहुत सियाने ने, पहला तो अमरीका का अपरूव सारी जनता बैठी है, तुहाडे कोल तां होणे ही आ, तुसीं संभाल के रखे होने, सारी जनता नूं दिखा दो तो मैं मान जूंगा अमरीका मंगी हुई है। आपां गल्लां देखो जिद्दां मर्जी करी, चलो नंबर दो, मोहाली चंडीगढ़ सारे पंजाब चों आ के लोग वसे हुए ने, 16 सालों चों मोहाली अगली रह रही है, इतों की एजुकेशन है, चंडीगढ़ MCM कॉलेज पढ़ी हुई है, यूनीवर्सिटी पढ़ी हुई है, ठीक है ना, बाकी किसी को नहीं है। हूँ तुम अपने कैंडीडेट ले लो, वो कितने रेंदे, खर्च कौन रेंदे, कोई चंडीगढ़ रेंदा, कोई कितने रेंदा। सो एक ते होर सवाल आजाद उम्मीदवार नूं, आजाद उम्मीदवार की सोच नाल तुसीं सहमत हो कि बदलना चाहिए सियासी पार्टियां नूं, लग तो नुमाइंदा कोई आना चाहिए, यह सवाल किसी नूं कि लग तो लगे चेहरा हुण दुखी होकर बंदे उतरे ने मैदान दे विच, की सवाल भाई जी। अपने वर्करां नूं तुसीं इकट्ठे नहीं कर सके, अनमोल गगन मान दे आउण तों बाद गो बैक, होर पार्टियां दे आगू नुमाइंदे जां वर्कर नहीं, थोड़ी वर्कर वीरो, हर बंदे ने कोई एंबिशन्स अपने रखे होंगे, साड़ी पार्टी जो योजे एंबिशन्स असी नहीं पाले, ना ही साड़ी को पार्टी पुरानी है, सब तो पुराना बंदा मैं बैठा जिन्हें पार्टी शुरू की है, असी कोई टिकटां लई नहीं आए थे, असी सिर्फ निजाम बदलन लई आए हैं और उही विकल्प दे रहे हैं, सानू नहीं आता पार्टी ने जिन्हों टिकट दी उसके नाल खड़ना, जे किसी वीर नू उस टाइम तो गुस्सा लग्या गो बैक किया, अच्छ सारे जने नाल तुरते पे है। सो इदा की कोई गल नहीं, हर पार्टी का कैंडीडेट जो भी कोई बाहर आंदा, ठीक है ना, रणजीत गिल भी जो आए थे उदो भी बडाली ग्रुप ने बड़ा विरोध किया, सो विरोध होंदा ही है जो भी कोई करता, बट सारे जने क्योंकि पार्टी नाल बजे, हर बंदा पार्टी लिए काम करता, पार्टी वड्डी होंदी, इंडिविजुअल वड्डा नहीं। ठीक है, तो कालेवाल साहब किवें बदलोगे जे रणजीत सिंह गिल दे बारे तो कोई सवाल आ ही नहीं रहा, तो लगता जनता को फिर जोड़ दे तुसीं नाले। देखो सरदार रणजीत सिंह जी गिल पिछले 4.5 साल तो लगातार हल्के च विचर रहे हैं, पर जिथे भी कोई मसला होंगे भावें सरकारां दे काम यार MLA दा काम हों, लेकिन वो गिल साहब कर रहे हैं। जेकर करोना के समय की गल करिए तो जेकर सब नाल वध सेवा हल्के च करी सरदार रणजीत सिंह जी गिल ने करी, भावें करोना च उन्होंने लंगर ला के रखे, भावें कोविड का उन्होंने हस्पताल खोल के रखा, आक्सीजन दवाई, और तुम भी देखो जिथे भी किसी झुंगी झोंपड़ी वाले कितने प्रॉब्लम आई उन्होंने जाकर अपनी जेब चो मदद करी है, भावें वह सरकार के काम होने, भावें हल्के का यह नहीं कह सकते आम आदमी पार्टी की MLA साडा भज गया, तो कोई भी कह के इन्हों का ख्याल नहीं छुटना। लेकिन मेरे भरा ने एक करी है गल भी 1000 की 2000 की, लेकिन अकाली दल, लेकिन उन्होंने सिर्फ उन्होंने भरावान को कहा जिन्हें नीले कार्ड होल्डर हैं कि उन्होंने असं 2000 रुपया देवे ताकि अपने घर का चुल्हे चौंके का जोड़ा खर्च बीबी चला सके। लेकिन मैं जो कह हूँ मैनू 1000 की लड़ है, मेरे नाल बैठे आम आदमी पार्टी का इन्हों की घरवाली 1000 रुपये की लड़ है, नंदीपाल जी बैठे नाल इन्हों 1000 की लड़ है, लेकिन ये लोगों लिए करप्शन है। लेकिन जे गल करनी है तो गल उन्होंने करो जी परिवारों लड़ है उन्होंने मदद की जानी चाहिए, ना कि लोगों को रिश्वत दे। बहुत बड़ी गल है, इन्होंने वालों दस कि होर सवाल बिल्कुल सीधा सवाल करना, शॉर्टकट टाइम बहुत घट है, नाल दी नाल समाप्ति कर देनी सवाल। हाँ जी, एक धर्मसोत जी इन्हां दे मंत्री सीगे, एक ऐसी वजीफे दे जिहड़ा चौ खा गए, वह कित्थे गया वह दसण सानूं वी। ठीक है नंदीपाल जी, सवाल आ गया, कहिंदा थोड़ा ही मंत्री कहिंदा पैसे खा गया वजीफियां दे गरीब लोगों दे, की जवाब? देखो ये बारे मैनू नहीं पता ही नहीं है, तुम कांग्रेस के आगू हो, थानू स्टेज ते लोगों ने बिठा लिया सवालों वास्ते, इहदा जवाब दे दो। इहदा जवाब तो देखो गल इस तरह, उन्होंने पता उन्होंने खिलाए होने, उन्हें खाए होने, इन्होंने खिलाए होने, उन्हें खाए होने, मेरी नौजवानी साड़ी सरकार की कोई नौजवानी है। ठीक है, तो तुम होर सवाल वो आम जनता दे रोकी वो मैक सामने बाई नू एक मिनट आ गए। हाँ जी बोलो सवाल बोलो। हाँ जी
सवाल। हाँ जी सवाल, हाँ सवाल, सवाल है भाई, अज जिहड़ा बंदा इधरली पार्टी जां कल नूं दूसरी पार्टी जां किसे पार्टी दा कोई पार्टी प्रोग्राम तां है नहीं, गल है बंदे दी। क्या जे साडे शहर साडे खरड़ हलके तों चाहे अकाली दल दा होवे चाहे आम आदमी दा होवे चाहे कांग्रेस दा होवे, सब तों वधिया जिहड़ा आदमी होवे क्यों ना सारे रल के उहदी मदद करन, चंगा बंदा होवे, पार्टियां सारियां पैसे कमाउण वास्ते आउंदियां। ठीक है, बहुत वड्डी गल है। सवाल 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 ਮੰਤਰ ਨੰਦੀਪਾਲ ਜੀ ਤੋਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ ਤੁਸੀਂ ਬਿਠਾਇਆ ਕਿਸ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈ, ਇਹ ਬੈਟਿੰਗ ਬੈਟ ਤਾਂ ਫੜੀ ਬੈਠੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ, ਬੈਟਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ। ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਆਪਣਾ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਉਹ ਤਾਣੀ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਚੰਗਾ ਹੈਗਾ, ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਟੋਭਾ 40 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਰਹੇ, ਟੋਭੇ ਦੀ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਤਾਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ, ਹੋਸਪਿਟਲ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਇਹ ਗਿਣਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਇਹ ਬੈਟਿੰਗ ਕਿਸ ਵੱਲੋਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੀ ਸਵਾਲ ਦੱਸ ਦੇਣ ਵੀ ਇਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਵੱਲੋਂ ਬੈਠੇ ਆ। ਲਓ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸਵਾਲ ਆ ਨੰਦੀਪਾਲ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ। ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨੀਡੀ ਬੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ 100 ਘਰ ਹੈ ਤਾਂ 96 ਘਰਾਂ ਦੇ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ ਜੀ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿ ਕੋਈ ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਅਤੇ 50+ ਦੇ ਘਰਾਂ ਗੱਡੀਆਂ ਖੜੀਆਂ, ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਗਰੀਬੀ ਲੇਖਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਆਉਣੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਜੀ। ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਚੂਰੇ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਖੜੇ ਹੋਣੇ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਦਾ ਥੱਲੇ ਵਾਲਾ ਵਰਗ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਾਂ ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ ਪੈਸਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ। ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਮਿਹਨਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਆਯੁਸ਼ਮਾਨ ਕਾਰਡ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ 5 ਲੱਖ ਤੱਕ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ GST ਨੰਬਰ ਹੈ, ਜੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲਊਂਗਾ ਚੰਗੀ ਕੰਪਨੀ ਤੋਂ ਮੈਂ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦਾ। ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਹੈਗਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕੋਲ? ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਾਲੇਵਾਲ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਆ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡਾਂ ਦੀ ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਗੱਡੀਆਂ ਖੜ੍ਹੀਆਂ ਨੇ AC ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡ ਬਣਾ ਤੇ, ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਦੇ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡ ਨਹੀਂ ਬਣੇ। ਦੇਖੋ ਇਹ 4.5 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਬਣਾਏ ਸੀਗੇ ਉਹ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਦੇ ਬਣਾਏ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕਰੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋੜਵੰਦ ਪਰਿਵਾਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੱਟੇ ਹੈ ਔਰ ਅਮੀਰ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਏ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਕਰੀ ਸਿਹਤ ਸਹੂਲਤ ਦੀ, ਉਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸਦਾ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਏਜੰਡੇ 'ਤੇ ਆ, ਹਰ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਲਈ 6 ਲੱਖ ਦੀ ਬੀਮਾ ਯੋਜਨਾ ਹੋਏਗੀ। ਕੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਭਾਵੇਂ ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਆਪਣਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਵੇ ਭਾਵੇਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ 'ਚ ਕਰਾਵੇ, ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਿਹਤ ਸਹੂਲਤ ਨੂੰ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਆਪਣੇ ਏਜੰਡੇ 'ਚ ਔਰ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਪੂਰਾ ਕਰਦੇ। ਪਾਲ ਜੀ, ਕਿਆ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੇ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡ ਬਣਾਏ ਸੀ ਠੀਕ ਸੀ ਉਹ? ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਤੇ। ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੱਟੇ? ਅਸੀਂ ਕੱਟਣੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਰਾਸ਼ਨ ਕਾਰਡ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਨੀਲਾ ਕਾਰਡ ਬਣਦਾ ਉਹ ਕੱਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪੋਰਟਲ ਦੇ ਸੈਂਟਰ ਮੈਂ ਚਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਜਨਤਾ ਪੁੱਛ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡ ਨਹੀਂ ਬਣਾਏ ਗਏ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋੜ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡ ਨਹੀਂ ਬਣਾਏ ਗਏ, ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਲੋਕ, ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ? ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੇ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਵਾਰਡ ਨੰਬਰ 6 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ MC ਦੇ ਟਾਈਮ ਬਣਾਏ ਹੈ ਜਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣੇ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਵੈਰੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਗੱਲ ਬਣਾਏ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨੀਡ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਉਸੀ ਦਾ ਨੀਲਾ ਕਾਰਡ ਬਣਾਇਆ, ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਗੱਲ ਬਣਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਘਰ ਬੈਠ ਕੇ ਬਣੇ, 4-4 ਟਰੈਕਟਰ ਵੀ ਹੈਗੇ, ਸਭ ਕੁਝ ਹੈਗੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਕਾਰਡ ਬਣਾਇਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਲਾਸਟ ਸਵਾਲ ਆਜ਼ਾਦ ਉਮੀਦਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਮਾਪਤੀ। ਹਾਂਜੀ ਸਵਾਲ। ਆਪਣੇ ਸਰ ਬੈਠੇ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਆਪਣਾ ਉਹ ਕਰਿਆ, ਸਵਾਲ ਕਰਿਆ ਬਈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਚੰਗੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦਈਏ। ਵੀਰੇ ਆਪਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਗਲਤੀ ਹਰ ਵਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਦੇਣੀਆਂ, ਵੋਟਾਂ ਵੋਟਾਂ, ਕੋਈ ਮਤਦਾਨ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ। ਵੀਰੋ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਵੋਟਾਂ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣੀਆਂ, ਆਪਣੀ ਮਤਦਾਨ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਮਤਦਾਨ, ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਮਤ ਨੂੰ ਦਾਨ ਕਰਨਾ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਕਰਿਓ ਇਸ ਵਾਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਮਤਦਾਨ, ਮਤਦਾਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣਾ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮਤਦਾਨ ਕਰਨੀ ਹੈ। 2022 ਦਾ ਸਮਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਸਮਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਾਰ ਵਾਅਦੇ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਹੀ ਸੱਥ ਕੁਰਾਲੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਆਹਮੋ ਸਾਹਮਣੇ ਜਨਤਾ ਦੇ ਆਗੂ ਹੋਏ ਨੇ, ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਹੋਏ ਨੇ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੌਣ ਸਰਕਾਰ ਨਿੱਤਰਦੀ ਹੈ 2022 ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਤਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ ਲਗਾਤਾਰ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਵੱਲੋਂ, ਹਲਕਾ ਖੜ੍ਹ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕਸਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੱਖੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਹੁੰਚਿਆ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਸਿਆਸੀ ਆਗੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ 2022 ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣਾ ਚੰਗਾ ਨੇਤਾ ਹਲਕਾ ਖੜ੍ਹ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਚੁਣੋ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸਤਵੰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰਤੇਜ ਸਿੰਘ ਤੇਜੀ, HN1 ਨਿਊਜ਼ ਕਰਾਲੀ।